मोटू की तरफ से आप सभी को गुड मॉर्निंग। ये क्या पप्पू और गप्पू यहाँ क्या कर रहे हैं? पप्पू गप्पू को तो यहाँ होना चाहिए अपने घर पे। ये लोग अपना घर छोड़ के उस दिन के लौटे ही नहीं हैं, मोटू के यहाँ रुके हुए हैं। अरे चाय वाय पीनी है पप्पू गप्पू को? चलो पहले हम ट्रैक्टर ट्रॉली से इन्हें पप्पू गप्पू को घर पे छोड़ते हैं। पहले कौन जाएगा? अरे गप्पू तो जिद करने लग गया, गप्पू को ही छोड़ के आते हैं पहले। अरे तुम बैठ नहीं पाओगे, तुम लेट जाओ। पर गप्पू मान नहीं रहा है, गप्पू कह रहा है मैं बैठ के ही जाऊंगा। अरे तुम गिर जाओगे। अरे ये क्या, ये तो गोपू का घर है। गोपू कह रहा है कि मुझसे तुम मिल के नहीं गए हो। गप्पू उतरा और गोपू से मिल लो। गोपू तुम इससे मिल लो, फिर हम इसे घर छोड़ के आते हैं। अरे गप्पू लेट जाओ तुम। अरे वाह, गप्पू तो हमारी बात मान गया। ये तो लेट गया, नहीं तो ये गिर जाता यहाँ से पहाड़ से। ओ ओ चलो जल्दी से हम इसे घर छोड़ के आते हैं। अरे वाह, गप्पू तो घर पहुंच गया। अरे वाह, चलो जल्दी हम इसे यहाँ पे बैठाते हैं। और जल्दी से पप्पू तुम भी आ जाओ जल्दी से घर पे। अरे पप्पू कहाँ रह गया? पप्पू तो कह रहा है मैं पैदल ही भाग के आऊँगा। अरे वाह, पप्पू भी आ गया अपने घर पे। अब जल्दी से इन्हें चाय पिलाते हैं। चलो पप्पू गप्पू अपने घर पे आ चुके हैं, ये इनका हीरो फाइटर है। अरे अरे चलो जल्दी से हम चाय पिलाते हैं, पप्पू गप्पू को ठंड लग रही है। चलो ये पप्पू की चाय, ये गप्पू की चाय, जल्दी से गैस जला दो। अरे वाह, चाय बन गई। जल्दी से पहले गप्पू को पिलाते हैं, फिर हम पप्पू को पिलाएंगे, क्योंकि गप्पू बहुत जिद्दी है, वो रोने लग जाता है अगर उसे चाय ना पिलाओ तो। चलो, अरे ये गप्पू का घर, ये पप्पू का कप, ये गप्पू का कप, हमने कप अलग अलग दे दिए हैं। अरे ये क्या है? ये तो हीरो फाइटर लग रहा है। चलो इसकी बाइक से इसको घुमाते हैं। इसकी बाइक पे हमने इसको चढ़ा दिया है और इसकी बाइक बहुत तेज दौड़ती है। यूं, अरे वाह। अरे ये क्या है? मॉन्स्टर कार्स है। अब हमें देखना पड़ेगा इसमें मोटू की कौन सी है और गोपू की कौन सी है। अब जल्दी से देखते हैं कि गोपू कौन सी कार रखता है और मोटू को कौन सी कार पसंद आती है। चलो। अरे वाह, बताओ बताओ गोपू और मोटू कौन सी कार रखोगे तुम? ये गोपू तुम्हें पसंद आई है या नहीं? चलो तुम्हें नहीं पसंद आई है, हम जल्दी से मोटू के पास लेके चलते हैं। यूं, मोटू तुम बताओ तुम्हें ये कार पसंद है? अरे वाह, उसे वो पसंद आ गई है और गोपू कह रहा है मैं रेड वाली रखूंगा, अपने कपड़ों से मैच करती हुई कार मुझे ज्यादा पसंद है। मोटू को ये वाली पसंद आ गई है। चलो अब वो वाली कार हम गोपू को दे आते हैं उसके घर पे। यहाँ पे बहुत चढ़ाई है, इसलिए बहुत ज्यादा जोर लगता है मॉन्स्टर कार का। चलो अब मोटू क्या कह रहा है? मोटू का बच्चा ऊपर ठंड से कांप रहा है, उसे चाय पिलानी पड़ेगी। मोटू के बच्चे को चाय पिलाते हैं। हमने पप्पू गप्पू के यहाँ से चाय बना ली है और जल्दी से मोटू के बेटे को चाय पिला देते हैं, क्योंकि उसने कुछ नहीं पहना है। ऊपर देखिए, उसने नीचे पैंट पहनी है, ऊपर कुछ नहीं पहना है, इसलिए उसे ठंड लग रही है। ओ चलो मोटू, तुम इसे डांटते क्यों नहीं हो? ये कुछ नहीं पहना है इसने। बारबी तो देखिए कितने अच्छे से कंबल लपेट के बैठी हुई है, इसे ठंड लग ही नहीं सकती है। पर मोटू ने तो ऊपर देखिए कुछ पहना ही नहीं है। अरे ये क्या, हीरो फाइटर कहाँ जा रहा है? हीरो फाइटर पप्पू गप्पू से मिलने आया है और कह रहा है मुझे चाय पीनी है, पर दूध तो है ही नहीं। अब हमें दूध का क्या करना है? हमें दूध लेने जाना पड़ेगा। टक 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 टक, हमने ट्रैक्टर ट्रॉली स्टार्ट कर लिया है, ट्रैक्टर स्टार्ट हो गया है। अब हम पहुंच गए हैं बाजार में दूध लेने। ओ वाह, दूध की बोतल हमने ट्रॉली में रख ली है। अब जल्दी से चलते हैं घर पे और हीरो फाइटर को पिलाते हैं चाय। वाह, गर्मा गर्म चाय पियेंगे हीरो फाइटर। ये देखिए हम दूध ले आए हैं, जल्दी से दूध को जग में कर देते हैं हम, फिर हम बनाएंगे चाय। अरे ये केतली कैसी है? अरे केतली तो गिर जाती है, ये रुकती नहीं है केतली, ऐसी है। जल्दी से इसमें दूध डालो।
ओ हमने दूध डाल दिया है। अरे ये फिर से गिर गया, दूध गिर गया, सारा दूध गिर गया। ओ माय गॉड, ये केतली बेकार है, इसे फेंकना है इसे। हटाओ इसे, फेंको केतली को। हम ऐसे ही डायरेक्टली और दूध डालते हैं और जग में ही चाय बना लेते हैं। चलो अब हम इसमें जग में चाय बना लेंगे। ये देखिए जग में चाय बन रही है, केतली बेकार है, इसे फेंक दो। चलो चाय बन चुकी है, जल्दी से हम कप में डालते हैं चाय को। हुर्र, अरे वाह चाय बन गई। जल्दी से हम हीरो फाइटर को चाय पिलाते हैं। अरे वाह, गोपू गोपू कह रहा है मेरी ब्लू वाली जितनी भी कार्स हैं मुझे पप्पू गप्पू के घर पे पहुंचानी है, क्योंकि पप्पू गप्पू के घर पे बहुत सारा गार्डन खाली पड़ा हुआ है। वो यहाँ पे बहुत सारी कार्स आ जाएंगी। ये देखिए अब जल्दी से हम रेड वाली कार लेके चलते हैं। पप्पू गप्पू को भी अगर जरूरत होगी तो वो भी यूज कर लेंगे मेरी कार। वाह, ये बस भी है। अरे वाह, गोपू के पास तो बस भी है। चलो हम ये येलो कार भी खड़ी कर देते हैं। पप्पू गप्पू को जरूरत होगी ना, अगर तुम इनमें से कोई भी कार यूज कर सकते हो। ओके। वाह, पप्पू गप्पू और मोटू और गोपू